हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी न्यूली लॉन्च वाव का विटामिन सी स्किन केयर रेंज प्रोडक्ट्स, जिसमें आपको फेस वॉश से लेकर पूरा मतलब फेस मॉइस्चराइजर तक प्रोडक्ट मिलेंगे। एंड एज यू नो गाइस कि विटामिन सी जो है ये हमारी स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। ये स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करती है, स्किन को ग्लोइंग बनाती है, स्किन की जो पिंपल्स की प्रॉब्लम होती है, ब्रेकआउट्स की प्रॉब्लम होती है उसे दूर करती है। साथ ही साथ स्किन की जो एजिंग प्रोसेस है उसे स्लो डाउन कर देती है, मतलब स्किन को यंगर लुकिंग रखती है। तो आज मैं आपको टोटल 5 प्रोडक्ट्स दिखाऊंगी, मतलब इसके डेमो भी दिखाऊंगी, इसके बेनिफिट्स भी बताऊंगी, मुझे क्या पर और कुछ बातें मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी। वाव ने अपना खुद का ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म स्टार्ट कर दिया है, दैट इज बाय वाव, जहां से आप वाव की जेन्युइन प्रोडक्ट्स परचेस कर सकते हो। इससे पहले हमारा ऐसा हुआ है, बहुत सारी गर्ल्स ने मुझे ये कमेंट किया था कि हमें जेन्युइन प्रोडक्ट्स नहीं मिलते हैं, डुप्लीकेट्स प्रोडक्ट है। तो अभी आप वाव की जो ऐप है बाय वाव, वहाँ से आप जेन्युइन प्रोडक्ट्स परचेस कर सकते हैं। या फिर अगर आप कहीं से भी आप प्रोडक्ट्स परचेस करें वाव की, तो ऑब्वियसली एक गोल्डन कलर का स्टिकर आपको दिखेगा, जिससे ये प्रूव होता है कि प्रोडक्ट ऑथेंटिक है। ऑल्सो वहाँ पर एक क्यूआर कोड भी आपको मिलेंगे, जिसे स्कैन करने से आपको रिवॉर्ड्स भी मिल सकते हैं, जो आप नेक्स्ट परचेस पे अवेल कर सकते हैं। ऑल्सो गाइस, वाव एक इंडियन ब्रांड है, ऑब्वियसली हमें इंडियन प्रोडक्ट्स यूज करना चाहिए, इंडियन ब्रांड्स को आगे बढ़ाना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं वाव की न्यू विटामिन सी स्किन केयर रेंज। वाव की विटामिन सी स्किन केयर रेंज से फर्स्ट प्रोडक्ट है वाव ब्राइटनिंग विटामिन सी फेस वॉश। तो ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट क्या करती है, ना सिर्फ हमारी स्किन को डीप क्लीन करती है, साथ ही साथ हमारी स्किन की जो कम्प्लेक्शन है उसे लाइटन करती है, ब्राइटन करती है स्किन टोन को, स्किन की जो एजिंग स्पॉट्स है उसे फेड करती है, एंड रिंकल्स फाइन लाइंस को भी रिड्यूस करती है। इसमें आपको बिल्डअप ब्रश भी मिलेगी जो सिलिकॉन से बनी है। इससे फेस वॉश करने से हमारी स्किन जेंटली एक्सफोलिएट भी होती है, एंड फ्रॉम द फर्स्ट यूज़ आपको आपकी स्किन काफ़ी ब्राइटन दिखेगी। हमारी सेकंड स्टेप है वाव विटामिन सी फेस। दिस इज अ विटामिन सी क्ले फेस मास्क। ये क्या करेगी, हमारी स्किन से जो भी डलनेस है, जो भी इम्प्योरिटीज़ है उसे रिमूव करेगी, साथ ही साथ स्किन को ब्राइटन भी करेगी, कम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करेगी। हर किसी की स्किन पर ये सूट भी करती है। इसके साथ आपको एक स्पैचुला भी मिलेगी, जिससे आप प्रोडक्ट को बहुत अच्छी तरह से आपकी स्किन पर अप्लाई कर सकते हैं। इसे आपकी स्किन पर थोड़ी सी डैम्प करके इसे अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद इसे 15 मिनट तक छोड़ देना है, उसके बाद स्किन को नॉर्मल वाटर से धो लेना है। एंड इसी के साथ मैंने शावर भी ले लिया, आप देख सकते हैं स्किन कितनी ब्राइटन लग रही है। नेक्स्ट स्टेप है विटामिन सी स्किन मिस्ट टोनर। ये आपकी स्किन पर मिस्ट की तरह भी काम करेगी, टोनर की तरह भी काम करेगी। तो इसे क्या करना होगा, आपकी स्किन पर इसे 5 से 6 स्प्रे करना होगा एंड 10 मिनट तक वेट करना होगा। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगी, डीपली हाइड्रेट करेगी, मॉइस्चराइज करेगी, आपकी स्किन की जो भी लार्ज पोर्स है उसे मिनिमाइज करेगी, स्किन को बैलेंस करेगी, काम एंड सूदन करेगी, आपकी स्किन की जो टेक्सचर है उसे भी स्मूथ करेगी, आपकी पैची कम्प्लेक्शन को भी इवन करेगी। नेक्स्ट स्टेप है विटामिन सी सीरम। तो गाइज ये प्रोडक्ट पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आई है। विटामिन सी आपको पता है जो सीरम होती है हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है, हाइड्रेट करती है, एंड हमारी स्किन की जो भी प्रॉब्लम्स है उसे दूर करती है, राइट। तो ये जो सीरम है आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा है, मतलब आम सीरम से ये थोड़ी सी स्टिकी है। इसमें विटामिन सी है, विच हैज़ल है, एंड हाई एलुरोनिक एसिड है जो हमारी स्किन को अंदर से रिपेयर करती है। तो टोनर अप्लाई करने की 10 मिनट बाद इसे आपकी स्किन पर 3 से 4 ड्रॉप इस तरह से लेना है, एंड हल्के हाथों से पैट करके इसे अप्लाई कर लेना है, एंड आपको 2 मिनट तक वेट करना है। इसके बाद आप आपकी स्किन को मॉइस्चराइज कर सकते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट स्टेप है गाइस विटामिन सी मॉइस्चराइजिंग क्रीम। इसे मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रही हूँ, इसकी रिव्यू में मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। ये आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगी, ड्राई स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है, आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगी, ब्राइटन करेगी, साथ ही साथ ये एंटी एजिंग का भी काम करती है। ये बहुत ही अच्छी एक मॉइस्चराइज़र है गाइस। एंड सबसे अच्छी बात ये जो पैकेजिंग है काफ़ी हाइजीनिक है, आप देख सकते हैं इस तरह से पंप करके आप इसे निकाल सकते हैं। तो सीरम अप्लाई करने के बाद इसे आपको पूरी फेस पर अप्लाई कर लेना है, थोड़ी सी मसाज करना है ताकि आपकी स्किन पर एब्जॉर्ब हो जाए, एंड दैट्स इट फॉर योर विटामिन सी स्किन केयर रूटीन। आप इस तरह से दिन में 2 बार इस स्किन केयर रूटीन को फॉलो कर सकते हैं फॉर अ हेल्दी ब्राइटन एंड ग्लोइंग स्किन। गाइस वाव के सारे प्रोडक्ट्स जो है पैराबिन, अल्कोहल, मिनरल ऑयल फ्री है। ये स्किन के लिए काफ़ी अच्छी भी होती है, कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं लाती है, जस्ट लाइक नेचुरल प्रोडक्ट्स। मैं वाव की बहुत सारी प्रोडक्ट्स यूज़ कर चुकी हूँ एंड आपसे शेयर भी करती हूँ, आज तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है।
तो आप बेझिझक डेफिनेटली इस तरह की प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हैं, आपकी स्किन केयर रूटीन में शामिल कर सकते हैं। अगर आप इनमें से कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हो, बाई करना चाहते हो, मैं तो कहूँगी सारी प्रोडक्ट्स आप यूज़ कर सकते हैं, आपकी स्किन केयर रूटीन में शामिल कर सकते हैं। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए ऑब्वियसली बहुत ही अच्छी एक विटामिन है। तो अगर आप इनमें से कोई भी प्रोडक्ट बाई करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे। मैं बाई वाओ की जो ऐप है वहाँ की लिंक आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, आप वहाँ से जाके इसे बाई कर सकते हैं या फिर आप आपके मनपसंद कोई भी ऐप से इसे बाई कर सकते हैं। तो गाइज आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, बाय।